करो गाड़ी। तो गाइस आज मैं ब्रेक नॉइज़ पे वीडियो बनाऊंगा और इसमें ब्रेक नॉइज़ है तो स्टेप बाय स्टेप दिखाने वाला हूँ। क्या है देख सकते हैं कि गाड़ी स्टार्ट है। आरपीएम कुछ 900-800 समथिंग है, 8.5 समथिंग आरपीएम है। तो आप देख सकते हैं गाड़ी स्टार्ट है। और दबाओ ब्रेक। दबाओ ब्रेक, मारो छोड़ो मारो छोड़ो। तो गाइस ये आवाज़ सुन सकते हैं आप। और अभी व्हील नहीं खोला हूँ तो इसका सेटिंग रॉड वगैरह स्प्रिंग सब रिप्लेस हुआ है। तो देखता हूँ अभी मैं क्या है इसमें, तो आपको दिखाऊंगा। ऐसा कुछ नॉइज रहेगा तो आप सॉर्ट आउट कर सकते हैं। दबाओ, मारो छोड़ो ब्रेक, मारो छोड़ो। तो गाइस देखो नॉइज एक जनरेट हो रहा है। छोड़ो मारो छोड़ो। इधर का टायर रिमूव आउट किया हूँ और उधर का भी निकालता हूँ। और गाइस देखता हूँ दोनों साइड का आपको कंपैरिजन में दिखाता हूँ कि लेफ्ट साइड में नॉइज आ नहीं रहा है। हाँ नहीं, एक बार दबा के उधर भी चेक कर लेंगे ना, फिर निकालता हूँ। क्लच दबा के स्टार्ट करो। तो गाइस जब मैं लेफ़्ट साइड का कंपैरिजन के लिए दिखाता हूँ, इधर नॉइज जनरेट नहीं हो रहा है रियर लेफ्ट साइड पे। हैंड ब्रेक डाउन करो। हाँ स्टार्ट करके ब्रेक दबाओ। चाबी क्लच दबा के स्टार्ट करो। स्टार्ट करो। हाँ मारो ब्रेक, मारो। छोड़ो ब्रेक, मारो। तो गाइस इधर से नॉइज जनरेट नहीं हो रहा, उधर का नॉइज इधर जनरेट हो रहा, तो रियर राइट से आ रहा। तो मैं आपको सुनाता हूँ। मारो ब्रेक। तो आवाज़ सुन सकते गाइस। छोड़ो। बस करो। तो गाइस अभी मैं ड्रम निकालूंगा बाहर। सबसे पहले सेटिंग चेक करूंगा और आगे वाला नेक्स्ट वाला प्रोसीजर देखता हूँ क्या इशू है इसमें। तो देख सकते गाइस मैं ड्रम बाहर निकाला हूँ इसका। और ये पूरा जो रिटेनर स्प्रिंग होता है और ये सेटिंग पट्टी होता है, तो सब पूरा नया रिप्लेस किया हुआ है। और नीचे का भी स्प्रिंग नया डाला है, ऊपर का भी डाला है, और सेटिंग पट्टी भी नया रिप्लेस किया है। तो अभी मैं देखता हूँ इसके अंदर क्या इशू है। और पहला तो दोनों साइड के सेटिंग चेक करूँगा। लेफ़्ट का राइट, राइट का लेफ़्ट तो लगता नहीं है, बट चेक करूँगा लगा नहीं है। ड्रम रिप्लेस करके देखूँगा, इधर उधर का इंटरचेंज करूँगा। अभी मैं इंटरचेंज करने वाला हूँ इधर को उधर, और देखता हूँ क्या है फाइनली। नहीं तो सिलेंडर का भी इशू हो सकता है। तो देख सकते हैं अभी मैं दोनों ड्रम बाहर निकाला हूँ और लेफ़्ट का राइट, राइट का लेफ़्ट में लगा के देखता हूँ कि नॉइज सॉर्ट आउट हो रहा है कि नहीं। तो फाइनली मैं फिर सिलेंडर और सेटिंग रोड पे देखता हूँ क्या इशू है। मारो ब्रेक। तो गाइस अभी मैं ड्रम इधर का उधर इंटरचेंज किया और सॉर्ट आउट हो गया नॉइज। गाइस देख सकते हैं अभी नॉइज जनरेट नहीं हो रहा है। मारो।
तो गाइस वापस नॉइज़ जनरेट हो गया, अभी आ नहीं रहा था, ड्रम इंटरचेंज मारा। तो मैं देखता हूँ और क्या इशू है इसका। और फाइनली सेटिंग पट्टी जो नया रिप्लेस किया हुआ है या तो फिर सिलेंडर, देखता हूँ डायग्नोज करके क्या इशू है। छोड़ो ब्रेक, ब्रेक छोड़ो, गाड़ी बंद करो। देख सकते हैं कि अभी मैं सेटिंग पट्टी बाहर निकाला हूँ, तो देखते हैं स्प्रिंग किसी ने ख़राब कर दिया, पूरा एक्सपेंड हो गया है। तो जो इसको लॉक करना चाहिए, ये एक बार रिटर्न नहीं आना चाहिए, सिर्फ सेटिंग चढ़ता है इसमें, तो ऑटो सेटिंग है, बट ये रिटर्न नहीं होना चाहिए, लॉक करके रखना चाहिए। तो स्प्रिंग ख़राब होने की वजह से ये यहाँ पे देखते बीच में गैप हो गया, तो इतना स्पेस बढ़ गया इसके अंदर, तो स्प्रिंग एक्सपेंड हो गया है। तो इसके लिए लॉक नहीं हो रहा है, इसके लिए ब्रेक मारने पे नॉइज़ जनरेट हो रहा है। वैसा इसमें आता है नॉइज़, बट कैसा है जो इसमें नॉइज़ जनरेट हो रहा है, ये ड्राइवर को वहाँ फील हो रहा है, यहाँ ब्रेक दबाएगा तो वहाँ तक आवाज़ इसका नहीं जाता है। यहाँ बाजू में बैठेंगे थोड़ा चिड़चिड़ थोड़ा नॉइज़ जनरेट होता है, पर बहुत ज़्यादा आवाज़ है। तो आपको दिखाऊंगा दूसरा लेफ़्ट साइड का कंपैरिजन के लिए। आप देख सकते हैं स्प्रिंग एक्सपेंड हुआ है, इसके लिए लॉक नहीं हो रहा है। और गाइस अभी ये मैं मंगाया हूँ, बट ये चलेगा नहीं, ये इसको ओरिजिनल ही मांगता है। ये MGP का ओरिजिनल रहेगा, क्योंकि देख रहा हूँ कि इसमें जो टेंशन चाहिए वो टेंशन है नहीं। तो गाइस मैं ओरिजिनल डालने वाला हूँ, आप देख सकते पूरा रिमूव किया हूँ। और वो बाजू का दिखाता हूँ आपको, लेफ़्ट साइड का स्प्रिंग। तो गाइस देख सकते हैं ये लेफ़्ट साइड का स्प्रिंग है, इसमें कोई गैप ज़्यादा नहीं, एक्सपेंड नहीं हुआ है। जो स्प्रिंग का शेप रहना चाहिए वैसे ही है गाइस। तो आपको दिखाता हूँ दोनों का कंपैरिजन। ये देखो पूरा एक्सपेंड हुआ है, इसके लिए यहाँ से नॉइज़ जनरेट हो रहा है। ये बराबर जो यहाँ पे टीथिंग है इसको लॉक करना चाहिए, लॉक नहीं हो रहा है, तो इसके लिए चर्चे नॉइज़ जनरेट हो रहा है। तो गाइस अभी मैं ओरिजिनल रिप्लेस करूँगा MGP का। तो आप देख सकते हैं। तो गाइस अभी मैं क्या करने वाला हूँ, रिप्लेस से पहले ये स्प्रिंग जो रियर राइट में नॉइज़ आ रहा है, रियर राइट का नॉइज़ स्प्रिंग है, ये स्प्रिंग अभी लेफ़्ट साइड में लगाऊंगा। और उसको ये स्प्रिंग जो राइट साइड का नॉइज़ जनरेट है इधर, ये इसको लेफ़्ट में लगाऊंगा और इसको राइट में लगाऊंगा। तो इधर का उधर करूँगा, तो उसके बाद रिप्लेस करूँगा। तो देख सकते हैं, अभी मैं स्प्रिंग इंटरचेंज मारा हूँ, इधर का उधर लगाया हूँ। और ये स्प्रिंग देख सकते हैं अभी ये इसको लेफ़्ट में लगाऊंगा, अभी लेफ़्ट से नॉइज़ जनरेट होगा। तो गाइस ये पूरा स्प्रिंग के साथ मैं ओरिजिनल MGP का जेन्युइन रिप्लेस कर दूँगा। गाइस देख सकते हैं अभी मैंने इधर का उधर इंटरचेंज किया हूँ। तो गाइस कभी भी रिप्लेस करने से पहले अगर कुछ पार्ट इधर का उधर लग सकता है तो लगा करके आप कंफर्म कर सकते हैं, और उसके बाद में उस चीज़ को सॉर्ट आउट कर सकते हैं बाय रिप्लेसिंग पार्ट। सो गाइस प्लीज़ सब्सक्राइब माय चैनल, प्रेस द बेल आइकन बटन गाइस। थैंक यू सो मच गाइस, कीप वॉचिंग माय वीडियो गाइस। ऐड करके मैं चेक करता हूँ, देखता हूँ नॉइज़ जनरेट हो रहा है क्या। तो गाइस अभी गाड़ी स्टार्ट किया मैंने, और देख सकते हैं RPM 800 समथिंग है कुछ। तो अभी देख सकते हैं गाइस अभी नॉइज़ जनरेट नहीं हो रहा। पैडल मैं प्रेस कर रहा हूँ, अप्लाई कर रहा हूँ, बट नॉइज़ जनरेट नहीं हो रहा। पहला ड्राइवर को यहाँ तक का नॉइज़ जनरेट होता था, और गाइस जो ड्राइवर कंप्लेन करता था नॉइज़ के लिए। मारो ब्रेक, छोड़ो ब्रेक, ब्रेक छोड़ो, ब्रेक छोड़ो। तो गाइस अभी देख सकते हो ओके हो गया, मारो। तो गाइस जो स्प्रिंग का इशू था अभी मैंने सॉर्ट आउट कर दिया, अभी नॉइज़ नहीं आ रहा है। तो गाइस लुब्रिकेट भी किया हूँ स्प्रिंग को, और इधर का उधर स्प्रिंग इंटरचेंज मार दिया मैंने, और नॉइज़ बंद हो गया। मारो, छोड़ो, मारो ब्रेक, मारो, मारो ब्रेक। देख सकते ब्रेक लाइट पे मैं
ये कर रहा हूँ, वीडियो बना रहा हूँ। मारो, चलो। ओके।